दोस्तों, ऐसे स्टंट जो आपने पहले कभी नहीं देखे होंगे और ना ही कभी करना चाहेंगे। दोस्तों, आपने हमेशा कैनन में बॉल डलती देखी होगी, मगर डेविड नामक शख्स ने 2011 में बॉल की जगह खुद ही तोप में जाकर अनोखा स्टंट किया और सबको हैरान कर दिया। तोप से निकलने के बाद इसकी स्पीड 120 किलोमीटर पर आर की थी और इसने 59 मील्स का सफ़र किया। चलते हैं नेक्स्ट स्टंट पर। वैसे आपने कभी ना कभी बाइक, कार वगैरह चेंज की होंगी, मगर इन भाई साहब को देखो, 2010 में ये उड़ते प्लेन्स में दूसरे प्लेन्स को चेंज कर रहे हैं। वैसे तो इन्होंने पैराशूट पहन रखा है, लेकिन इनकी छोटी सी गलती भी जान ले सकती है।